सर ये देखो यहाँ से ये पूरा गीला हो गया है, इतना हाई फाई नहीं टपक रहा है। और ये जो देखो थिम्बर वाला ट्यूब, ये तो एलिमेंट का है पर एलिमेंट खुल नहीं रहा है ना इसका। ये पूरा जो है हमारा थर्मल कट जो है, ये देखो पूरा पानी भरा हुआ है इसके अंदर भी। ये शायद दिख रहा होगा, देखो ये खुल भी नहीं रहा है। और नेक्स्ट सेकंड ये है कि यहाँ देखो साइड में से भी पानी आ रहा है। ये एलिमेंट जो है यहाँ से देखिए, यहाँ से पूरा पानी आ रहा है इसमें। और ये जो है इस साइड से भी पानी आ गया, ये एलिमेंट जो है भीग गया है पूरा। देखो यहाँ पे सब ड्राई है, वहाँ पे सिर्फ भीगा है।